कई बार क्या होता है कि हमें दिन के टाइम खांसी नहीं होती। खांसी तब होती है जब हम सोने जा रहे होते हैं, बिस्तर पे आते ही हमारे गले में ऐसा धचका सा लगता है और खांसी शुरू हो जाती है। उसका बहुत ही अच्छा नुस्खा ये है कि आप सरसों के तेल की 1-2 बूंद लेके अपने इस तरह से हाथ में लगाकर अपने गुदा मार्ग में लगा दें, यानी एनस के पर जाके आप उसको थोड़ा सा तेल से अंदर की तरफ कर दें। आप इमीडिएटली आपको इसका इफेक्ट मिलेगा। ये सिर्फ और सिर्फ रात को चलने वाली धचके वाली खांसी के लिए ही नुस्खा है, जनरल खांसी के लिए उपयोगी नहीं है।